जय श्री राम दोस्तों, स्वागत है आपका स्पूकी इंसिडेंट्स में। आज जो कहानी मैं आपको सुनाने जा रहा हूं वो एक ऐसे इंसान की है जिसने अपने जीवन में पैरानॉर्मल एक्टिविटीज का सामना किया। ये कहानी आपको हैरान कर देगी क्योंकि ये सब कुछ सच है। अगर आपको भी ऐसी डर और सस्पेंस से भरी हुई कहानियां पसंद हैं तो वीडियो को पूरा देखें। ये घटना तब घटी जब मैं 12 साल का था। बचपन में मुझे नेगेटिव एनर्जी और पैरानॉर्मल एक्टिविटीज के बारे में जानने में बहुत दिलचस्पी थी, लेकिन मैंने कभी नहीं सोचा था कि भगवान मुझे ऐसा अनुभव देंगे जिसे मैं अपनी जिंदगी में कभी भी किसी से शेयर कर सकूंगा। जब मैं छोटा था तो मुझे हॉलीवुड फिल्में देखना बहुत पसंद था और मेरी आदत थी कि मैं कम सोता था। एक दिन मैंने देखा कि कोई हमारे दरवाजे से गुजर रहा था और मैंने उसे नजरअंदाज कर दिया, यह सोचकर कि वह हमारा पड़ोसी होगा जो शराब पीने वाला था। उस रात मेरी मां भी बाहर गई थी वॉशरूम का इस्तेमाल करने। जब वह वापस घर आई तो उन्होंने टीवी बंद किया और मुझे उनके साथ सोने के लिए कहा। साथ में पापा भी थे। मैं मां के व्यवहार से काफी उलझा हुआ था, लेकिन मैंने वही किया जो उन्होंने कहा। अगले दिन मैं रात को 1 बजे अपने बिस्तर से बाहर आया जब मैंने दरवाजे पर दस्तक सुनी। मां मेरे पीछे आकर मुझे दरवाजा खोलने से मना कर दी और बताया कि पिछले दिन वॉशरूम जाते वक्त क्या हुआ था। उन्होंने कहा कि जब वह वॉशरूम के पास पहुंच रही थी तो उन्होंने कुछ काला धुआं जैसे पदार्थ कॉरिडोर में उड़ते हुए देखा। वह घबराकर तुरंत घर में वापस आ गईं और मुझे टीवी बंद करने और सोने के लिए कहा। यह कहानी का क्लाइमैक्स नहीं है, कहानी अभी बाकी है मेरे दोस्तों। यह सब तब हुआ जब अपार्टमेंट में कोई और किराएदार नहीं था। सभी अपने घर वालों के पास 3 दिनों के दिवाली हॉलिडे के लिए गए थे। हम इसलिए रुके हुए थे क्योंकि हम बिल्डिंग के मालिक थे और हमारे पास कोई नहीं था। अगले दिन मैंने देखा कि सभी किराएदार वापस लौट आए थे। जब मेरी मां बाजार से वापस आ रही थी और हमारे पड़ोसी के दरवाजे के पास से गुजर रही थी तो उन्होंने एक लड़की की आवाज सुनी जो वहां रहती थी। लड़की ने कहा, हे, तुम बहुत गोरी हो, तुम्हें इतना खूबसूरत क्या बनाता है? मेरी मां बहुत डर गईं और जल्दी से घर वापस लौट आईं। उन्हें समझ में आ गया कि हमारे अपार्टमेंट में कुछ गड़बड़ है और उन्होंने तुरंत इसकी जानकारी लड़की के पति को दी। शुरुआत में उसने इसे नजरअंदाज किया, लेकिन बाद में वह मानने लगा जब वह लड़की क्रैक हेड की तरह बर्ताव करने लगी। हमने तुरंत पुजारी को बुलाया और पूजा शुरू की। लड़की को रंगोली पर बैठाया गया और जो मैंने इसके बाद देखा वही अभी भी मेरे नाइटमेयर्स का कारण है। जो मुर्गा मांस के लिए लाया गया था वह अपने सिर के मुड़ने से तुरंत मर गया। लड़की ने कहा कि वह एक सुंदर लड़की के शरीर में रहना चाहती थी क्योंकि जब वह जिंदा थी तो वह बहुत काली और बदसूरत थी और बहुत तंग करने के बाद उसने आत्महत्या कर ली थी। जब पुजारी ने उसकी आखिरी इच्छा पूछी तो उसने कहा कि वह एक सुंदर लड़के के साथ शारीरिक संबंध बनाना चाहती है। यह सुनकर पुजारी चौंक गए और उन्होंने लड़की के पति से कहा कि उसे तुरंत मंदिर ले जाएं। 1 हफ्ते तक मंदिर में रहने के बाद वह सभी बुरी आत्माओं से मुक्त हो गई और अब एक उदास व्यक्ति की तरह जीवन जी रही है। तो दोस्तों, ये थी हमारी आज की कहानी। अगर आपको ये कहानी पसंद आई हो तो कृपया लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें।